मुझे पता है इस वीडियो को कोई लाइक नहीं करेगा, लेकिन आपके दिल को अगर छू जाए ना तो प्लीज एक लाइक कर देना। थोड़ा सा वतन का भी हक था, ना देख मुझे यूं मुड़ मुड़ के, तेरा मेरा साथ यही तक था। ये तेरी ज़मीं तेरे खून से ही तो सजती संवरती है रांझे, तेरे इश्क की मैं हकदार नहीं।